हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम योर शेफ प्रदीप। आज का एक नया टॉपिक के बारे में लाया हूँ आप लोगों का सामने। आज का जो नया टॉपिक है वो है मोस्ट ऑफ 10 पावरफुल एंटीबायोटिक्स फॉर नेचर। प्रकृति का जो है, अपना परिवेश का जो एंटीबायोटिक होता है वो आप लोगों से शेयर करूँगा। तो शेयर करने से पहले जो मेरे चैनल में नए हैं वो थोड़ा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए या बाजू में रहा बेल आइकन थोड़ा प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेरा जो नया वीडियो आने वाले हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मैं शेयर कर रहा हूं आपसे जो मेरा परिवेश का जो मस्ट 10 एंटीबायोटिक है उसके बारे में। सबसे पहले जो एंटीबायोटिक आता है सबसे पहले वो है टर्मरिक यानी हल्दी। सेकंड है 2 नंबर है वो है जिंजर यानी अदरक। 3 नंबर में आता है ऑनियन यानी प्याज कंदा। 4 नंबर में आता है ओरिगेनो ऑयल। ये एक इटालियन हर्ब्स होते हैं ओरिगेनो, तो उसका ऑयल। 5वां नंबर में आता है हाबानेरो। 6 का नंबर में आता है एप्पल साइडर विनेगर। 7 नंबर में आता है गार्लिक यानी लहसुन। 8 में आता है रो हनी यानी मधु। 9 पे आता है हर्सराडिश रोट आता है, एक रोट जैसा आता है हर्सराडिश रोट, वो आता है। जो 10 नंबर में आता है वो है कोलोडियल सिल्वर है, कोलोडियल सिल्वर याद रखना दोस्त। तो आज का वीडियो यही तक है मेरा। मैं 10 एंटीबायोटिक का नाम बता दिया जो अपना नेचर में उगते हैं। आज के लिए बाय, अलविदा, सत श्री अकाल।